अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि स्टीयरिंग असम्बली के तमाम पुर्जों को कितने मुअज़्ज़म अंदाज में अलग अलग रखा गया है। हर हिस्से को अच्छी तरह साफ किया गया है ताकि कोई गर्द, मैल या पुरानी ग्रीस बाकी ना रहे। अब स्टीयरिंग असम्बली को दोबारा जोड़ने का अमल शुरू हो रहा है। आप गौर करें कि हर पुर्जा कितनी एहतियात और सफाई के साथ अपनी जगह पर लगाया जा रहा है। यही वो प्रोफेशनल वर्कशॉप के काम की पहचान होती है कि न सिर्फ मरम्मत अच्छी हो बल्कि काम साफ सुथरा और तरतीब के साथ भी किया जाए। हर पार्ट को चेक करने के बाद दुरुस्त जगह पर फिट किया जा रहा है, जिससे असम्बली न सिर्फ मजबूत बनती है बल्कि इसकी कारकर्दगी भी बेहतर होती है। वाकई इस काम में सफाई, महारत और बारीक बीनी वाज़िह नज़र आती है। एक एक पुर्जे का ख्याल रखा गया है और पूरी स्टीयरिंग असम्बली को दोबारा ऐसे जोड़ा जा रहा है जैसे नई हो। तीलू ऑटो गैराज पर मज़ीद ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया।